तो गाइस अपने पास तीन बाइक है, MT50 V1, MT50 V2 और R15S। इसका साउंड सिस्टम आप चेक करेंगे आज खतरनाक वाला। और जो लास्ट वाली बाइक है ना R15S, इसका तो खतरनाक भाई, एग्जॉस्ट टाइप आवाज आती है। आओ सुनाते हैं आपको। तो गाइस अब ये साउंड है, अब देखना। तो गाइस अब सुनते हैं V1 का। ये V2 का था और V1 अभी आएगी। इसका थोड़ा अलग हो क्योंकि ये V1 है। तो गाइस अब इसका जो साउंड है ना वो सबसे अलग है, सबसे, क्योंकि इसमें जो एग्जॉस्ट टाइप लगा हुआ है, इसका साइलेंसर है ना एग्जॉस्ट टाइप है। ये देखो